हेलो गाइस, क्या आपके भी पल्सर N7 चैन से खटखट की आवाज़ आती है गड्ढे में जाने पर? तो गाइस सबसे 90% तक बिल्कुल भी आपके बाइक की चैन से आवाज़ नहीं आएगा, क्योंकि मैं प्रॉपर बताने वाला हूँ। आप अपने घर पे ही सही कर सकते हैं अपने हाथ से। तो सबसे पहले गाइस आप लोगों को डबल टेप लेना है, ऐसे देख सकते हैं आप लोग। और सबसे पहले गाइस आप लोगों को डबल टेप को 2 इंच में काटना है और उसको आपस में चिपका करके रबर के नीचे लगाना है। आप लोग देख सकते हैं मैंने 2 बार लगा चुका हूँ और इसको भी गाइस मैं रबर के नीचे ही लगाऊंगा। तो देख सकते हैं गाइस इजीली मैंने लगा दिया है इसको उठा करके। तो ऐसे ही आप लोगों को भी लगाना है गाइस, और बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगा आपके चैन से। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो। ऐसा ही और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।